जंगल में बसंत का मौसम आ चुका था। चारों तरफ फूल खिले थे, हरियाली थी और चिड़ियों की चहचहाहट से जंगल गूंज रहा था। कुछ ही दिनों में होली भी आने वाली थी। सब परिंदे होली की तैयारियों में लगे हुए थे। कोई रंग जमा कर रहा था तो कोई मिठाइयाँ बना रहा था। लेकिन एक कोना ऐसा भी था जहाँ रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया चुपचाप बैठी हुई थी। उनके साथ एक छोटा सा तोता भी था जिसका नाम मिट्ठू था। कुछ समय पहले जंगल का एक नेकदिल तोता जिसका नाम मिट्ठू था इस दुनिया से चला गया था। वह बहुत दयालु था, वह सबकी मदद करता था, मगर उसकी खुद की हालत बहुत ज्यादा गरीब थी। जब वह चला गया तो उसकी संतान छोटा मिट्ठू अकेला रह गया। रानो चिड़िया ने उसे गोद ले लिया और अपने बेटे की तरह उसे पालने लगी। अब होली भी आ गई थी, लेकिन छोटा मिट्ठू उदास था। होली के दिन छोटा मिट्ठू अपनी आंखों में आंसू भरकर अपनी रानो माँ से कहता है, मम्मा, पापा के बिना होली कैसी होगी? अब तो मुझे रंग लगाने वाला भी कोई नहीं रहा। इतना सुनकर रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया का दिल पिघल जाता है। मेरे बच्चे, तुम्हारे पापा नहीं तो क्या हुआ, आपके पापा हमेशा आपको रंग लगाया करते थे, लेकिन अब हम आपको रंग लगाएंगे। इस बार आपकी होली बहुत खास होगी, आप देखना मेरे बच्चे। हाँ मिट्ठू, आप देखना, इस बार मैं और आप मिलकर खूब सारी होली खेलेंगे। हम लोग एक दूसरे के रंग भी लगाएंगे और पिचकारी से हम लोग एक दूसरे को भिगोएंगे। हम खूब मजे करेंगे मिट्ठू, आपने बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है ना मम्मा जी? हाँ मिट्ठू बेटा, गुड़िया बिल्कुल ठीक कह रही है। मैं हूँ ना, और आपकी बहन गुड़िया है ना, हम दोनों मिलकर आपकी होली को बहुत ज्यादा खास बनाएंगे। एक पेड़ पर कालू कौवा और गोरी कौवी बैठे हुए ये सुन रहे थे। कालू कौवा और गोरी कौवी हमेशा गरीब पक्षियों का मजाक उड़ाया करते थे। जब वे देखते हैं कि रानो और छोटा मिट्ठू बिना किसी तैयारी के बैठे हुए हैं, तो वे फिर से उनको ताने मारने लगते हैं। देखो देखो गोरी, जरा देखो, ये गरीब पक्षी भी होली मनाएंगे, इनके पास रंग तक नहीं है। हाँ कालू जी, और मिठाइयाँ बिना गुजिया के और ठंडाई के होली कैसे ही मनेगी? हा, बिना फालतू में ये छोटी चिड़िया अपने बच्चों को दिलासा दे रही है। छोटा मिट्ठू जब उसकी चोंच से ऐसी बातें सुनता है तो उसका तो दिल ही टूट जाता है। शायद होली अमीरों का त्योहार है, ये हमारे लिए नहीं है। ऐसा सुनकर रानो चिड़िया की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं, लेकिन रानो चिड़िया हार नहीं मानती। होली की सुबह आई। जंगल के सभी पक्षी रंगों में डूबे हुए थे। कहीं लाल पीले गुलाल उड़ रहे थे तो कहीं ठंडाई की महक थी। छोटा मिट्ठू एक पेड़ की डाल पर बैठा हुआ ये सब कुछ देख रहा था, मगर उसके पास कोई भी रंग नहीं था। तभी अचानक से कुछ अद्भुत होता है। जंगल के कुछ नेक पक्षी थे, वे गरीबों की मदद के लिए आगे आए। अरे अरे, ये तो रंगों का त्योहार है, होली में कोई उदास कैसे हो सकता है? ये लो तुम्हारे लिए गुलाल। हाँ, और ये लो ये लड्डू तुम्हारी पहली होली के लिए। छोटा मिट्ठू तो खुशी से उछल जाता है और फिर गुड़िया चिड़िया ने मिट्ठू के गालों पर गुलाल लगाया और गुड़िया खुशी से उछलने लगती है। होली तो प्यार और अपनेपन का त्योहार है, रंगों से बढ़कर दिलों का रंगीन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। छोटे मिट्ठू की आंखों में पहली बार खुशी के आंसू थे। कालू कौवा और गोरी कौवी उसे देख रहे थे। जब कालू कौवे और गोरी कौवी ने ये देखा तो उन्हें बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई। कालू कौवा सर झुकाकर उनसे माफी मांगता है। हमने हमेशा दूसरों का मजाक उड़ाया, मगर असली खुशी तो एक साथ मिलकर ही होली बनाने में है। हाँ, आप हमें माफ कर दो, हमने बहुत गलत किया। अब हम भी आप लोगों के साथ मिलकर असली होली मनाएंगे। और फिर कालू कौवा और गोरी कौवी मिट्ठू को रंग लगाते हैं। गोरी कौवी ने दिल से माफी मांगी थी। तभी वहाँ पर रानो चिड़िया उड़कर आ जाती है। अरे मिट्ठू मेरे बेटे, गुड़िया बेटी, आपके पास ही इतने सारे रंग कहाँ से आए? मम्मा ये हमें कबूतर चाचा ने दिए हैं और कबूतरी चाची ने हमें देखे मिठाइयाँ भी दी है मम्मा। रानो चिड़िया को बातें करता देख गोरी कौवी और कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। ये गोरी बहन और कालू भैया भी ना जाने अपने दिलों को कितना काला रखते हैं। अरे होली का त्योहार है, सबके साथ मिलकर होली बनाने का तो मजा ही कुछ और होता है, लेकिन ना जाने क्यों ये हमेशा गरीबों से परेशान रहते हैं। बच्चों, आप खुशी खुशी होली मनाएं जाएं, सबसे ज्यादा तो बच्चों को ही खुशी होती है। ऐसा कहकर रानो चिड़िया एक पेड़ पर आराम से बैठी होती है। वहीं मिट्ठू और गुड़िया बंटी कबूतर और लूसी कबूतरी के बेटे के साथ होली खेल रहे होते हैं। जग्गू भी उनके साथ ही था। तभी गोरी कौवी रानो चिड़िया के पास आ जाती है।
रानो बहन, हमें माफ कर दो। हमारा दिल सच में बहुत काला है। ये होली का त्योहार रंगीन होता है, दिलों को साफ और रंगीन रखना चाहिए। मगर मेरा और मेरे पति कालू कौवे का दिल तो बिल्कुल ही काला है। हमने तुम्हारी मजाक उड़ाई, हमें माफ कर दे। ये लो गुजिया, मुँह मीठा कर लो। आज के बाद मैं कभी कुछ कड़वा नहीं बोलूंगी। चिड़िया बहन, क्या तुम मुझे माफ कर दोगी? गौरी बहन, अगर सच में आपको आपके किए पर पछतावा है तो मैं आपको जरूर माफ करूंगी। इस बार हम सब जंगल के पक्षी एक साथ होली मनाएंगे। और फिर गौरी कौवी रानो चिड़िया के रंग लगाती है। फिर रानो चिड़िया भी गौरी कौवी के रंग लगा देती है। गौरी कौवी अपने परों से रानो चिड़िया को मिठाई खिलाती है। और ऐसे ही पूरे जंगल के पक्षी एक साथ मिलकर खूब धूमधाम से होली का त्योहार मनाते हैं। जंगल के सभी पक्षी बहुत ज्यादा खुश थे। आज पहली बार होली मनाने की दिल से खुशी हो रही है। वाकई में हम लोग कितने बेवकूफ थे जो गरीब पक्षियों से जला करते थे, उन्हें नीचे निगाह से देखा करते थे। आज पता चला कि सच्चा प्यार तो एक दूसरे के साथ मिलकर रहने में ही है। ऐसे ही कालू कौवा और गौरी कौवी हमेशा के लिए सुधर जाते हैं। प्यारे दोस्तों, होली सिर्फ रंगों का नहीं बल्कि दिलों को जोड़ने का त्योहार है। असली खुशी एक दूसरे के साथ मिलकर मनाने में ही होती है।